ओडिशा के भुवनेश्वर से एक हैरान करने वाला वीडियो सामने आया है। दरअसल इस वीडियो में सांप ने एक कप सिरप की बोतल निगल ली थी। मुंह में बोतल फंसने के कारण सांप तड़पने लगा। स्नेक हेल्पलाइन के वॉलंटियर्स की एक टीम ने मौके पर पहुंचकर सांप की जान बचाई। स्नेक हेल्पलाइन के स्वयं सेवकों ने बड़ा जोखिम उठाते हुए सांप के निचले जबड़े को धीरे से चौड़ा किया और बोतल बाहर निकाली। बता दें, ऑफिसर ने अपने पोस्ट में स्नेक हेल्पलाइन से आए वॉलंटियर्स की टीम की तारीफ की। लेटेस्ट अपडेट्स के लिए राष्ट्रवान न्यूज को फॉलो कीजिए।